एक और क्वेश्चन है, डॉक्टर अंजलि गुप्ता जी भी हमारे साथ हैं, रेमा जी, जेएस कथूरिया साहब हैं एंड अवध किशोर राठौर जी तो बहुत रेगुलर लिसनर हैं हमारे, सर इज़ विद अस, संजीव पुरी साहब हैं। तो मैडम पूछ रही हैं कि व्हाट अबाउट परसिस्टेंट ड्राई कफ? कोविड आया, चला गया, तंग करके गया, फीवर हुआ था, वो ठीक हो गया, गला खराब था, नाक खराब था, एवरीथिंग इज़ फाइन, बट दिस ड्राई कफ इज़ देयर एंड वो ड्राई कफ भी मतलब ऐसी खराब कफ है कि जब आप पब्लिक में बैठे हों, दोस्तों में बैठे हों, तभी कफ होएगी आपको एंड देन यू कांट स्टॉप। सो व्हाट डू वी डू फॉर दिस ड्राई कफ? So difficult to answer, difficult to actually handle, and actually equally difficult to counsel patients कि यार ये कब जाएगी, कब नहीं जाएगी. This is like we have seen in many for last so many seasons, so many years, not even before COVID. Seasonal cough. This comes with some viral, not I won't say seasonal, but this comes with a viral infection. It starts with a viral infection, goes down with some treatment, but it persists to some extent, maybe for a few weeks. So we call it post-viral cough. So post-viral cough is pretty common entity, and we see a lot many patients with so many infections, so many, especially during winters. So there are so many patients who actually have a persistent cough, and particularly after this COVID, because COVID हर किसी को हो गया. So हमने बहुत सारे पेशेंट्स देखे जिनको भी कफ परसिस्ट कर रही है, काफी लंबे टाइम तक परसिस्ट करती है. एंड बिल्कुल ठीक है सर, जब आप चाहते हैं कि अब मुझे खांसी ना आए, आप सब लोगों के बीच में बैठे हैं, तब जरूर आती है. तभी आएगी। कोई साइंस बेस नहीं है, बट यस डेफिनेटली आती है. क्या कर सकते हैं, कोई तरीका है क्या, कोई दवा है जिसको देने से ठीक हो जाएगी? कुछ लोग जिनको इसमें हम कहेंगे कि एलर्जी का कंपोनेंट था, सपोज किसी आदमी को हुआ प्रोन टू पोस्ट इन्फेक्शन एलर्जीज, कुछ लोगों में ज्यादा एक्टिवेट होती है, तो उन लोगों को एंटी एलर्जिक से मदद मिल सकती है. कुछ तरह की दवाइयां हैं, काफी सारी कॉमनली हम दवाइयां यूज करते हैं, उससे उसमें कुछ मदद मिल जाती है. कुछ लोग हैं जिनको की खांसी, ब्रोंकोस्पाज्म मतलब मसल्स उनके अंदर कुछ लंग्स की एकदम से कंस्ट्रिक्ट करने लग गई, ज्यादा जकड़न हो गई अंदर छाती में, जिसकी वजह से खांसी आती है. तो जैसे कि हम कह सकते हैं मिनी अस्थमा टाइप की चीजें, लेमन लैंग्वेज में समझने के लिए, या फिर इस तरह की चीजें जिसमें हम नेजोब्रोंकियल एलर्जी वर्ड यूज करेंगे, इसके साइंटिफिक टर्म यूज करेंगे, तो उन लोगों को कुछ हद तक स्टीम से, नेबुलाइजेशन से इसमें मदद मिल सकती है. बट बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनके अंदर की हम कोई पिन पॉइंट नहीं कर पा रहे हैं कि क्यों कफ परसिस्ट कर रही है, इसका क्या स्पेसिफिक ट्रीटमेंट करें. अगेन अगेन कुछ भी चीज जो उस पेशेंट के लिए काम कर जाए. मुंह में मिश्री की गोली, मिश्री के दाने रख लो, उससे काम कर गई, उससे मदद मिल रही है. कुछ लोग हैं जिसको कि अब इलायची मुंह में लेते हैं तो उससे काम चल जाता है, उससे ठीक हो जाती है खांसी. कुछ भी तरीका. कफ सिरप्स को बहुत लंबे टाइम नहीं ले सकते हैं, कोई ज्यादा लॉजिक में नहीं होता है, बहुत लंबे टाइम तक देने का सेंस भी नहीं है. हर चीज का अपना साइड इफेक्ट भी होता है, इफेक्ट होता है. तो प्रैक्टिकली हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग मोस्टली लोगों में एंटी एलर्जिक देते हैं, स्टीम के लिए इंकरेज करते हैं कि स्टीम लेना है, एंड ठंड से थोड़ा बचने की कोशिश करें. ये चीजें मोस्टली लोगों को बताई जा रही हैं, और काफी हद तक काम भी करती है. फिर भी किसी किसी को कफ तंग करती है तो वाकई बहुत तंग करती है, महीना महीना तंग करती है, 2-2 महीना तंग करती है, तंग कर सकती है. फिर फॉर्चुनेटली ये जरूर है कि अभी तक एटलीस्ट मेरे एक्सपीरियंस में कोई ऐसा पेशेंट नहीं आया है कि इसको 6 महीने से खांसी चल रही है, 5 महीने से खांसी चल रही है. एटलीस्ट इतना होता है कि हाँ 20 दिन तंग किया था डॉक्टर साहब, 30 दिन तंग किया था डॉक्टर, फिर चली गई. So persistent cough leading to ultimately having no other basis other than, like, we can miss many things with this persistent cough. पोस्ट कोविड कॉफ कह के या पोस्ट वायरल कॉफ कह के हम काफी चीजें मिस करने का रिस्क रखते हैं. कैसा रिस्क हो सकता है? ट्यूबरक्लोसिस हो, जो अब सामने आ गया, हमें पता ही नहीं था. So we as a medical person really need to rule out so many things if somebody is coming with cough, especially beyond 2 weeks of their acute illness. खांसी के लिए एक्सरे करने की जरूरत पड़ सकती है, हो सकता है साइनस की प्रॉब्लम हो, उसे पता ना हो, उसे पता था वो भूल गया था, लास्ट ईयर हुई थी, इस साल उसे याद ही नहीं है, इस पर कोविड आया तो सामने आ गया. तो वो चीजें रूल आउट करनी होती हैं. उन चीजों को हम रूल आउट कर लेते हैं, हमें कोई मेडिकल कॉज नहीं मिलता है, हमारे ब्लड के टेस्ट भी रीजनेबली ठीक आते हैं, और एक्सरे ठीक हैं, कोई हमारे क्लिनिकल एग्जामिनेशन में कुछ नहीं है. सो फिर उसके बाद बेसिक ट्रीटमेंट जैसे मैंने बताया, स्टीम ले लिया हमने, कुछ कुछ चीज मुंह में रख ली जिससे थोड़ी देर के लिए खांसी टिक जाती है, और नॉन मेडिकेट चीजें लेने की कोशिश की, और कुछ तरह की एंटी एलर्जिक दवाइयां इसमें काम कर जाती हैं.